मात्र 2 मिनट में असर दिखाएगा एक ऐसा उपाय मैं आज आपको बता रही हूँ। अभी करके देखिएगा, आपको पहली बार में ही असर दिखना शुरू हो जाएगा। अगर आपकी आंखों से धुंधला दिखाई दे रहा है या फिर अगर आपको बार बार नाक में किसी भी प्रकार की एलर्जी हो जाती है, बार बार छींक आती है, बलगम बन रहा है गले में, या फिर अगर आपके कान में तेज सीटी जैसी आवाज़ सुनाई देती है या कान से धीरे धीरे सुनना जो है वो कम होता चला जा रहा है, यानी कि गर्दन से ऊपर की जो भी बीमारियां हो रही हैं, सिर में दर्द रहता है, माइग्रेन का दर्द रहता है, इस सारी ही परेशानी को आज मैं आपको बता रही हूँ। उसे कैसे आप ठीक कर सकते हैं, परमानेंट सोल्यूशन भी आपको मैं देने वाली हूँ। क्या चीज़ें आपको करनी चाहिए, क्या नहीं करनी चाहिए, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखना बहुत आवश्यक है। हेलो एवरीवन, मेरा नाम प्रीति देव है। मैं एक सर्टिफाइड न्यूट्रिशनिस्ट, फूड टेक्नोलॉजिस्ट, आप सभी की हेल्थ ट्रेनर हूँ। आज की जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपको मेरी दी गई जानकारी अच्छी लगती है तो इसे लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। आइए जानते हैं सबसे पहला उपचार हम क्या करने वाले हैं। सबसे पहला आपको जो उपाय मैं बता रही हूँ वो आँख के लिए भी है, कान के लिए भी है और गर्दन से ऊपर हर एक अंगों के लिए है। अब इसमें हमें क्या करना है, हमारी जो सेंस ऑफ ऑर्गन्स होते हैं, सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं, जैसे कि स्वाद के लिए हम जीभ का प्रयोग करते हैं, हमारी त्वचा जिसे हम महसूस करते हैं छूने पे, या कान से सुनना हो, आँख से देखना हो, या नाक का प्रयोग सूंघने के लिए करते हैं, स्मेल के लिए। इनको एक्टिव करने के लिए हमारे ब्रेन को स्टिमुलेट करना होता है, एक्टिव करना होता है। सबसे पहली जो क्रिया आपको मैं बताऊंगी वो स्टिमुलेशन का बताऊंगी। इसे कैसे किया जाता है, सबसे पहले आंखों के लिए बताती हूँ कैसे स्टिमुलेट करना है। जैसे बता रही हूँ वैसे ही आपको करना है। कोई काम करते करते आपकी आंख जो है वो थक गई हैं, धुंधली हो गई हैं या बहुत ज़्यादा ड्राई हो गई हैं, सूख गई हैं, जिससे सिर में दर्द होने लग गया है, तो आपको क्या करना है, अपने हाथ को इस तरीके से रब कर लीजिए, यानी कि दोनों इस तरीके से आपको इसे रब करना है, घिसना है। हल्का गर्माहट जब हो जाए तो आपको अपनी आंख पे इस तरीके से रखना है और इसे ही आपको अंदर की तरफ क्लॉकवाइज, प्रेशर नहीं देना है, दबाना नहीं है, हल्के हाथ से आँख को इस तरीके से आपको घुमानी है। पहले 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, यानी कि 10 सेकेंड हमने ऐसे घुमाया। अब दूसरी तरफ घुमाइए, बाहर की तरफ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 सेकेंड्स के लिए। ध्यान रखने की बात है कि आँख को जोर से नहीं मलना है और हल्के हाथों से करना है और दबाना नहीं है, यानी प्रेशर नहीं देना। अब यह करते ही धीरे धीरे हाथ को नीचे स्लाइड करिए, खींचिए और आँख को धीरे धीरे खोलिए और आँख जो है वो आपकी उंगलियों को देखते हुए धीरे धीरे उंगलियों को दूर करिए अपने आँखों से, और बस आप देखेंगे कि आपको साफ दिखने लग गया है जो धुंधला दिख रहा था। इस तरीके से कम 5 सेकंड देखिए, 1 2 3 4 5 सेकंड्स के लिए, और फिर ऊपर देखिए, आँख को खोलिए। आपकी आँख में स्टिमुलेट हो गया है आपकी आँख और तुरंत ही रिलैक्स हो गया है। तो ये पहला आपको क्रिया करनी है। इसी प्रकार से हम अपनी कान को स्टिमुलेट करेंगे। कान में अगर तेज आवाज़ सुनाई देने लग गई है, जिसे हम कई तरह की परेशानियां बोलते कि ठीक नहीं होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। आप इसे करके देखिए, तुरंत आपको आराम मिलेगा। आपके कान है, कान को स्टिमुलेट कैसे करना चाहिए, सेम उसी प्रकार से अपने हाथ को ऐसे रब करिए और अपने कान पे आपको रखना है और कान को इस तरीके से, थोड़ा सा हलचल महसूस हो सकती है, कोई बात नहीं है। इसे बाहर की तरफ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, और अब अंदर की तरफ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, और फिर धीरे धीरे इसे छोड़ देना है। माइंड यानी कि दिमाग बिल्कुल रिलैक्स हो जाएगा। 2 मिनट में असर दिखाएगा ये आपको। अब मैं आपको बताऊंगी आपको किस प्रकार से अपने सिर को स्टिमुलेट करना है, यानी कि माथे को। इस तरीके से उंगली को खोलिए और इस तरीके से सिर पर आपको टैपिंग करनी है। 1 2 हर तरफ करिए, आगे पीछे। 3 4 5 6 स्टिमुलेट हो गया। अब हम क्या करेंगे, अपनी नाक को स्टिमुलेट करेंगे। एक एक उंगली का प्रयोग करिए, कोई सा भी, हल्के हाथों से इसे हल्के हाथों से ऊपर नीचे करिए। 1 2 3 4 5 6 7 8
9, 10। अब हम करेंगे लिम्फेटिक ड्रेनेज, जो मदद करने वाली है, आंखों की रोशनी को बढ़ाने वाली है, धुंधला दिखना कम होने वाला है। सभी के लिए बताऊंगी। आंख, नाक, कान, ध्यान से देखिएगा। आंख में आपको यहाँ पर हल्का ऐसे टच करेंगे, छुएंगे तो एक यहाँ पे हड्डी होती है, एक छोटी सी बोन होती है, चावल के दाने की जैसे आपको उभरा हुआ यहाँ दिखेगा। उस पर उंगली रखें और इसे अंदर की तरफ दबाइए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। जितनी भी गंदगी है वो बाहर निकलती है, ड्रेन होती है, नसें खुलती हैं। अब आँख के लिए दूसरा आँख को बंद करिए, यहाँ पे उंगली रखिए और इसे बिना प्रेशर दिए हुए, यानी दबाना नहीं है, हल्के हाथों से गोला गोला घुमाइए। ये किसी भी प्रकार से घुमा सकते हैं, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। इसे भी 10 सेकेंड्स यानी 10 सेकेंड के लिए करिए, मात्र काफ़ी है। और आँख को धीरे धीरे खोलिए। अब आपको नाक के लिए बता रही हूँ। नाक में यहाँ पर हड्डी होती है, उसके बाद हड्डी यहाँ नहीं होती है। ध्यान से, जो यहाँ की नाक की हड्डी है वहाँ पे दोनों उंगली रखिए और इसे प्रेशर से दबाइए 15 सेकेंड्स के लिए, 15 सेकेंड के लिए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 और छोड़ देना है। एकदम से नाक खुल जाएगी। जो नाक में आपके बलगम इकट्ठा है खुले हुए दिखेंगे आपको। अब चलिए मैं आपको कान के लिए बताती हूँ। कान बंद है, सुनाई नहीं दे रहा है, या फिर कान में तेज आवाज़ सुनाई दे रही है, बहुत परेशान हो चुके हैं, आवाज़ धीरे धीरे सुनना कम हो रहा है। अभी हेडफोन वगैरह का हम ज़्यादा प्रयोग कर लेते हैं, वो भी कान को ख़राब कर रहा है। मैं बताती हूँ आगे आपको क्या करना है। ऐसे हथेली लीजिए, कान में आपको अंदर की तरफ प्रेशर देना है, दबाना है कान को और 10 सेकेंड दबा के रखिए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 छोड़ दीजिए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 सेकेंड्स के लिए छोड़िए, फिर से दबाइए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 छोड़ दीजिए। इस तरीके से इसे आपको 10 बार करना है, 10 काउंट्स करना है कान के लिए। ये बहुत अच्छा काम करता है। अब कान के जो ड्रेनेज है वो कैसे करनी है वो बताती हूँ। लिम्फेटिक ड्रेनेज दोनों ही कान में करना है। ये जो आप कान देख रहे हैं, ये वाली हड्डी जो होती है कान की, ध्यान से देखिए, ये हड्डी, यहाँ पे आपको उंगली रखना है और इसे दबाना है। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 सेकेंड्स के लिए और छोड़ देना है। इसे आपको कम से कम 5 काउंट्स करनी है, 5 बार। अब कान के पीछे यहाँ पर ध्यान से आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए यहाँ पर दबाना है 1, 2, 3, 4, 5 सेकेंड्स के लिए और छोड़ देना है। इसे भी 3 काउंट करनी है। दोनों ही कान में आपको ये प्रक्रिया को कर लेनी है। ये बहुत ही ज़्यादा असर करता है। पहले दिन में ही आपको असर दिखेगा। आपको यकीन नहीं है तो आप अभी करके देखिए, इस वीडियो को देखिए और जैसे मैं बता रही हूँ वैसे करना शुरू करिए। अब आइए मैं आपको बताती हूँ परमानेंट क्योर के लिए, यानी हमेशा ठीक करने के लिए इसे क्या करना चाहिए। इसे ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो कोई भी बासी खाना जो है या फ्रिज में रखा हुआ खाना, ठंडा खाना आज से ही छोड़ दीजिए खाना। ठंडी आइसक्रीम रात में नहीं खाइए, रात को दही नहीं खाइए, रात को कोई भी ठंडी चीज़ें आपको नहीं खानी है, क्योंकि ये शरीर में जब कफ बढ़ जाता है तो हमारी यहाँ से लेकर ऊपर की बीमारियाँ शुरू हो जाती हैं। चाहे वो माइग्रेन की हो, चाहे सिर दर्द की हो, चाहे नाक की हो, एलर्जी हो, छींक आने की बीमारी हो, कान से कम सुनना हो, आँख से कम दिखना हो या गले में बलगम बनना हो, सारी परेशानियाँ और साथ में मोटापा बढ़ जाना, ये सारी परेशानियाँ कफ के बढ़ने से होती हैं। तो इसके लिए आपको बासी खाना नहीं खाना है, बहुत ज़्यादा तली भुनी चीज़ें नहीं खाइए कुछ दिनों के लिए, जब तक यह परेशानी ठीक नहीं होती है। रात में ठंडी चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। कोल्ड ड्रिंक हो गया या शरबत हो गया, इस तरह की चीज़ें रात को बिल्कुल आपको नहीं खानी है। अब आपको मैं बताती हूँ कि कैसे आपको क्या चीज़ें आपको लेनी है जिससे आप अपनी कफ की प्रकृति को बैलेंस कर सकते हैं। इसके लिए आपको लेना है, आपको चाय बनानी है, एक काढ़ा बोल लीजिए, चाय बनानी है या हर्बल टी बोल सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए आधे इंच की सिनेमन, यानी कि आपको दालचीनी का आधा इंच की लकड़ी। उसके बाद आपको छोटा सा आधे इंच का ही अदरक यानी जिंजर चाहिए। दोनों को अच्छे से धोकर साफ कर लीजिए और कूट लीजिए। मात्र ये दोनों चीज़ों को कूटने के बाद 2 कप पानी में इसे डालिए और इसे आपको 2 बार उबाल लगाने हैं धीमे आंच पे। बस आपकी यह चाय बनकर तैयार है। इसे छान लीजिए कप में, हल्का गुनगुना करिए और इसे आपको रात में सोने से 15 मिनट पहले
ले लीजिए, थोड़ा टहल लें, उसके बाद वॉक कर लें और घर में ही टहल लें, 5 मिनट काफ़ी रहेगा और इसे एक वक्त आप सुबह में ले सकते हैं। मात्र यह उपाय आप करके देखिए, आपको बेहद लाभ मिलेगा। आपको ऐसा लगेगा कि आपके कान में जो सीटी बज रही थी वो समस्या धीरे धीरे दूर होने लग गई हैं। और परमानेंट क्योर के लिए आप भ्रमरी प्राणायाम कर सकते हैं। भ्रमरी प्राणायाम करने से आपकी जो हैं वो बहुत सारी समस्याएं, स्ट्रेस है, एंजाइटी है, रात को नींद नहीं आ रही है, कान में दर्द है, आंखों की समस्याएं, सभी के लिए बहुत अच्छा है। ये हमारे न्यूरॉन्स को एक्टिवेट करता है। भ्रमरी प्राणायाम कैसे की जाती है आइए मैं आपको बताती हूँ। ये हर किसी को करना है, बहुत ही फायदेमंद है। ये किसी भी वक्त एक बार आप दिन में कर सकते हैं। इसके लिए आप अपने कान को, जो ये होती है ना, यहाँ पे इसे बंद कर लेना है और अपनी आँख को बंद कर लेना है और नाक से सांस खींचिए और जैसे भंवरा होता है ना, भंवरा, वैसे भंवरे की तरह गुंजन यानी आवाज़ निकालनी है। ये आवाज़ नाक से नहीं निकालनी है, आपको गले से निकालनी है, यानी गले से हवा निकालनी है। दांत पे दांत नहीं बैठानी है, खुला रखें। और चलिए शुरू करते हैं भ्रमरी प्राणायाम। सांस खींचिए, गले से सांस बाहर निकालिए मुंह बंद करके। सांस लीजिए, इस तरीके से आपको ये भ्रमरी का प्रैक्टिस करना है। कम से कम इसे 25 काउंट्स करनी है। ये हमारे बॉडी में, ब्रेन में वाइब्रेशन बनाती हैं, जिससे वाइब्रेशन से कई सारी परेशानियां नसों में संबंधित, अगर नसें कमज़ोर हो रही हैं, सूख रही हैं, परेशानी हो रही है, आंखों की रोशनी कम होती जा रही है, उस वजह से कान से सुनना कम हो रहा है, या आपको एलर्जी हो रही है, गले से जुड़ी संबंधित बीमारी है, सारी परेशानियों में आपको मदद करेगा। माइग्रेन है, सिर दर्द है, बहुत समय से है, जा नहीं रहा, या फिर सिर दर्द में जो विटिगो होता है, जिसमें सिर हिलाने पे भी दर्द होता है, वो समस्या है, या अगर आपके कान में बहुत तेज़ आवाज़ आती है, ये करना आज से ही शुरू कर दीजिए। इसके बहुत अच्छे लाभ मिलते हैं और रिजल्ट मिलता है। आज से ही करिए, लगातार इसे करके देखिए। आपको इसे कम से कम 21 दिन तक करना है। जो भी हमने उपाय बताया, फ़ायदा मिलेगा तो आगे भी इसे करते रहिए। आपको इससे कोई नुकसान नहीं है, फ़ायदा ही फ़ायदा मिलने वाला है। आज की जानकारी यहीं तक थी। जानकारी कैसी लगी है मुझे लिखना नहीं भूलिएगा। अच्छी लगी है तो मुझे लिख कर ज़रूर से बताइएगा आप कहाँ से इस वीडियो को देख रहे हैं। तब तक अपना बेहद ख्याल रखिए। सबसे ज़्यादा ज़रूरी मुस्कुराते रहिए, मुस्कुराना नहीं भूलिए। शुक्रिया।